अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक नए दिन, नई बात, नई पॉजिटिविटी, नई पॉजिटिव रूटीन के साथ हाजिर हूँ। सोचा कि जो मेरी रूटीन रही है आपको भी बताऊँ, उससे आपको भी फ़ायदा हो। मुझे इससे बहुत पर्सनली फ़ायदा होता है। मेरा काम वैसे भी बोलने का है। जो मेरी जॉब है उसका रीज़न इसी तरह का है कि मुझे ज़्यादा बोलना पड़ता है, कम्युनिकेट ज़्यादा करना पड़ता है। तो जो हमारा इर्द गिर्द का टेम्परेचर इस वक्त थोड़ा सा चिली सा हो रहा है, तो उसके अकॉर्डिंगली ज़ाहिर नज़ला भी होता है, खांसी भी होती है, बस दफ़ा उस नज़ले की वजह से थोड़ा बहुत सर में दर्द, गला ख़राब, ये सारी चीज़ें होती हैं। हम सब लोग, वैसे तो मेरी अपनी पर्सनली ये रूटीन नहीं है, मैं चाय नहीं पीती हूँ, लेकिन जो लोग चाय पीते हैं उनके लिए तो ऐसे ही बहुत अच्छा है। और कॉफ़ी पीते हैं या ग्रीन टी पीते हैं, एक छोटी सी चीज़ है जो हमारी रूटीन में बहुत इन्हांसमेंट लेकर आ सकती है, बेहतर कर सकती है, इम्प्रूव कर सकती है, और वो है अदरक। आप सबको पता है अदरक की अफादियत, अदरक के अंदर कितनी क्वालिटीज़ हैं, अदरक के रस में कितनी क्वालिटीज़ हैं। बच्चा बीमार होता है तो ये बड़ी बुजुर्ग ख़वातीन कहती हैं कि जी शहद के साथ अदरक दे दो, चबा लेंगी तो थोड़ा छोटा सा, या तो पीस के दे दो, अदरक का अरक निकाल के दे दो, गले के लिए अच्छा है। ये जो म्यूकस हो जाता है उसके लिए बहुत बेहतर है, हर चीज़ के लिए मतलब बेहतर ही की तरफ अदरक को समझा जाता है। हम यूजुअली चाय में पका के दे देते हैं। देखिए, अदरक और शहद ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि हर घर में मौजूद यूजुअली होती है, नहीं है तो होनी चाहिए। सर्दियों के मौसम में आप निहार मुंह, ये मेरी अपनी रूटीन रही है, निहार मुंह अदरक का छोटा सा टुकड़ा या तो पीस लें या साबुत ही, सारी झंझटों से आज़ाद, एक चम्मच में शहद डालें, खाने की चम्मच में उसमें वो अदरक डालें, निहार मुंह उसको खा लें। साथ आपने कोई कहवा नहीं, कोई चाय नहीं, कुछ नहीं, अगर आप नहीं पीना चाह रहे हैं, और साथ में थोड़ा सा गुनगुना या नीम गर्म पानी पिए। अगर आपको मुश्किल से ये 4 दिन या 7 दिन करें, आप देखेंगे पूरा महीना कितना आराम रहेगा। ना खांसी होगी, ना नज़ला होगा, ना आपको इस चीज़ से कोई हेडेक होगा। जो फ्लू, ठंडी हवा चल रही होती है, अगर आप बाहर मॉर्निंग में जाते हैं तो आपको हवा लगती है, हर चीज़ से आप बचे रहेंगे। ये जो टोटका है, ये आप लोगों के लिए बहुत मुफीद रहेगा, मेरे लिए रहता है। मैंने अपने सारे घर के अफराद को यही करती हूँ। मेरी वालदा, उनकी सास, मतलब ये है एक तरह से पारंपरिक है, चलता आ रहा है जनरेशन टू जनरेशन। ट्राई करके देखिए, और उसके बाद फिर दुआओं में याद रखिएगा। आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह अगली एपिसोड में मिलेंगे एक नई बात के साथ, एक नई चीज़ के साथ। किसी बारे में बात करना चाहें, कोई अपनी बात शेयर करना चाहें, प्लीज़ डू कमेंट अस, मुझे बताएं, मुझे पता चलेगा ताकि आप लोगों को क्या चाहिए, किस तरह की टॉपिक्स चाहिए। और इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि मैं एज एजुकेशनिस्ट एजुकेशन के हवाले से भी बात करूँ, और पेरेंट्स को भी गाइड करूँगी किस तरह से उन्होंने अपने बच्चों को डील करना है पढ़ाई के हवाले से। वो हम अगले इंशाल्लाह एपिसोड में कोशिश करेंगे बात करने की। सो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।